हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल फ्रेंड्स। तो अभी सीढ़ी से अच्छे से हम आ गए हैं, तो उस राइड को अभी ख़त्म कर देते हैं। बहुत ही अच्छा लगा अपने को, और नए साल की शुरुआत हमने सीढ़ी में और त्र्यंबकेश्वर में करी, तो बहुत ही अच्छा लगा। अपना माइंड एकदम फ्रेश हो गया। तो ये राइनॉक्स का बड़ा क्लावा है गाइस, बहुत ही अच्छा है और रेगुलर भी इसको यूज़ करते हैं। मेरे को है ना बताना था आपको, पर मैं भूल गया। टायर में ना थोड़ा सा क्रैक पड़ गया था, तो क्लेम पास हो गया है। तो अभी आज चेंज कराना जाने का है अपने को। तो अपना नया टायर, अभी नया टायर ही है, पर वो वारंटी में था, तो उसमें से ना आड़ा कट हो गया था। तो आपको दिखाऊंगा मैं वहाँ पे जाके। तो अपना टायर चेंज होने वाला है। तो अभी इसके ऊपर भी बहुत 5-8 हज़ार किलोमीटर हमने कवर करे थे। तो इसमें टायर का घसा रहा है ना, उसका पैसा भी देना पड़ता है। तो वारंटी में है, पर आधा पैसा देना पड़ता है उसमें। तो अच्छा है ना, हमारा टायर कट हो गया तो वारंटी में हो जाएगा। तो चलो अभी निकलते हैं ऑफिस, उससे पहले जाएंगे टायर चेंज कराने। यस। कैसे हो गाइस, फाइनली अभी टायर चेंज कराने के लिए इधर आ गए अंदर। तो वो रहा अपना टायर, बहुत ही नया है, एकदम ब्रांड न्यू पेटी पैक है। हमारा क्लेम पास हो गया है। चलो अभी दिखाता हूँ, बहुत ही नया पेटी पैक टायर है। और आपको किसी भी प्रकार का टायर चाहिए ना, तो इधर आ जाइएगा। अच्छा इधर है ना, बहुत ही अच्छे से टायर आपको मिल जाएगा, और 5 साल की गारंटी भी मिलेगी इधर। ये वाला सेक्शन है ना गाइज, स्प्लेंडर का, और ये है ना ऊपर 200 सीसी का है ये वाला, और ये एक्टिवा और एक्सेस के लिए है ये वाला। बहुत ही अच्छा क्वालिटी का इधर आपको सभी प्रकार का टायर मिल जाएगा, एकदम जेन्युइन प्राइस में है ना। बहुत ही मस्त इधर है ना, अपने को सब कोऑर्डिनेट भी अच्छे से करते हैं। मिचलिन में है ना, अडाजन के सामने ही है। अभी आएगा पटाखे की आवाज़ गाइस, आएगा ना पटाखे की आवाज़ आएगी ना, सुनाओ तो। नहीं आया, आएगा सब्र रखो, सब आएगा। आया आया, हाँ। तब तो थोड़ा सा ही आया। तो इसका ना मार्किंग कर दिया अंकल ने। अभी नया टायर गाइस अभी लग जाएगा। वो पूरा टायर था दिखाने का हो रहा है, उसको कट दिखाने का है। साइड पे था, इधर था। ये ये ऐसी ऐसा कट। तो गाइस ये कट थी ये, इसीलिए चेंज कर दिया। आवाज नहीं आया, अभी आया ना। आया ना, इसमें मस्त मस्त आया। आगे में भी हवा चेक कर लेना। भाई
अच्छा है कि अपने में मेन चेंज है ना। KTM में नहीं आता है, KTM में आता है, नहीं आता है। इतना अच्छा अच्छा काम हो गया है, अभी टायर लग गया है, बहुत ही अच्छा लगा अपने को। ये भाई ने अच्छे से लगा दिया है। तो भी बाइक बाइक की अपने पास ऐसी चीज़ है कि उसको है ना हम लेके जा सकते हैं लॉन्ग राइड पे, तो इसको है ना ध्यान रखना पड़ता है। तो टायर ही मेन चीज़ है उसके लिए। तो टायर में थोड़ा सा कट था ना, इसीलिए चेंज करा दिया। सही बात है ना भाई। तो टायर के बिना गाड़ी ही नहीं चलेगी, तो आप चलाओगे क्या? ब्रेक मारूं? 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 सही है।